देखना ये आन दो भैया, आन दो शाबाश। ओला इलेक्ट्रिक भैया 500 बाइक और बिकवा दूंगा मैं, इधर से आओ। ओला इलेक्ट्रिक प्रचार करना जरूरी है, जान चली जाएगी। ये देखो 50 की स्पीड में आ रही है भैया। ये बाबा से बता दो भाई के लिए। गजब बाबा गजब, बंद मत करना। गजब दादा गजब। धक्का मत देना, नहीं